देखिए, हमने लास्ट क्लास में कुछ प्रॉब्लम्स की थी, तो आज भी हम कुछ प्रॉब्लम्स ही करेंगे। तो जरा ध्यान से देखिएगा। प्रॉब्लम वन, देयर इज अ फिगर दैट आई एम मेकिंग हियर। सपोज दिस इज द सर्किल। इस सर्किल पे किसी एक्सटर्नल पॉइंट से हमें यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ की हुई है। सपोज दिस इज द पॉइंट एक्स फ्रॉम वेयर वी हैव ड्रॉन द टेंजेंट्स। लाइक दिस। सपोज दिस पी एंड क्यू आर द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। सपोज देर इज अनदर टेंजेंट विच हैज बीन ड्रॉन लाइक दिस इज ए, दिस इज आर एंड दिस इज बी। नाउ द क्वेश्चन इज इन द गिवन फिगर XP and XQ are tangents from X to the circle with center O. We are assuming the center of the circle is O. R is any point on the circle, any point on circle. Question is prove that XA plus AR is equal to XB plus BR. अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, इट इज़ एन ऑब्वियस क्वेश्चन। इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है, समझिएगा। सॉल्यूशन इज, वी नो दैट द लेंथ ऑफ द टेंजेंट्स फ्रॉम द एक्सटीरियर पॉइंट टू अ सर्कल आर इक्वल। सिंस द लेंथ ऑफ द टेंजेंट्स drawn from exterior point to a circle are equal in length। देखिए भाई, अब तो डायरेक्टली वी कैन से दैट XP तो XQ के बराबर आ ही जाएगा बेटा। टेंजेंट कहां से ड्रॉ की गई है? टेंजेंट फ्रॉम X। इज इट ओके? पहला पॉइंट तो ये आ गया। सिमिलरली अगर आप यहां से देखें, एक एक्सटर्नल पॉइंट ए भी आ गया, तो ए पी इज इक्वल टू ए आर भी आ जाएगा। इज इट ओके बेटा? टेंजेंट फ्रॉम ए, लेट इट बी टू। सिमिलरली यू कैन टेक अनदर एक्सटर्नल पॉइंट बी, दैट इज बी क्यू इक्वल टू बी आर। That is tangent from B. Now, अब हमें ये देखिए, जरा ध्यान से देखिएगा। What we are going to do? Try to understand it. अब हमें क्या दे रखा है? XP is equal to XQ. We have already this. तो अगर मान लीजिए अब हमें जो एस्टेब्लिश करना है, वी हैव टू एस्टेब्लिश, कैन वी राइट दिस एक्स पी एज एक्स ए प्लस ए पी? प्लीज टेल मी बेटा, फ्रॉम द फिगर वी कैन राइट दिस, कैन बी रिटन एज एक्स ए प्लस एक्स पी।
plus AP. And this XQ can be written as XB plus BQ. Now see, this AP is equal to how much? AR के बराबर है. And this BQ is equal to BR. We are done. रीजन आप यहां पे डाल देंगे, AP is equal to AR and BQ is equal to BR. ठीक है बेटा, प्रूव्ड, क्लियर है सबको बेटा सॉल्यूशन? प्लीज रिप्लाई. हाँ जी, प्लीज डू रिप्लाई. यस सर. सो नाउ लेट अस सी दिस प्रॉब्लम नंबर टू. प्रॉब्लम टू इज वी हैव द फिगर. आई एम जस्ट मेकिंग अ सर्किल. सर्किल क्या यार, थोड़ा ये ओवल शेप बन गया. चलो जो बन गया बन गया. बेसिकली इट इज अ इन सर्किल, सो वी आर मेकिंग अ ट्राइंगल हियर. लेट मी मेक इट. Suppose this is the triangle ABC. Okay. And suppose this D, E, F are the point of contact. Now what we have to do by, see this figure. So now the question is, in the given figure, the inner circle of triangle ABC touches the sides BC, CA and AB at D, E and F respectively. The question is show that AF plus BD plus CE is equal to AE plus BF plus CD, and which is nothing but half of the perimeter of triangle ABC. ये हमें दिखाना बेटा. I hope the question is clear बेटा. हाँ जी. Now we'll do the solution of it. See the solution part. Now we have the same agenda that and same theorem that we are going to use here. You know that since the length of the tangents, you will keep writing when you are doing the solution, this statement. Since the lengths of the tangents the lengths of the tangents from an exterior point to a circle are equal in length, are equal. Okay, now see, clearly from the figure you can say that AF is equal to AE. Okay beta, kahan se tangent hai ye? From A. Is it okay? Now similarly BD is equal to BF. This is the tangent from B. Is it okay, bhai? Please reply.
Yes, sir. and CE is equal to CD. This is the tangent from C. So we have these three relations, and now see, if I sum them, then we will get the first relation, adding all these three, adding 1, 2, 3. If I add them, I will be having AF plus BD plus CE is equal to AE plus BF plus CD. This is the first relation we want to prove, beta. ये पहले वाला तो prove हो गया ना, यही prove करना था ना बेटा. Please reply. हाँ जी बेटा. Yes sir. Now this part is proved, the first. Now next we have to see the perimeter of the triangle. Now see. Now perimeter of triangle. ABC, which is nothing but AB plus BC plus AC. Is it okay, भाई? अब जरा ध्यान से देखिएगा, हम AB का ब्रेकअप बना रहे हैं. Can we write this AB as AF plus FB, बेटा? From the figure, please reply. Yes, sir. This can be written as AF plus FB. Similarly, now see, we have the side BC, which can be written as BD plus DC. हाँ जी बेटा. Now we have the side AC, which can be written as AE plus EC. Is it okay, भाई? Okay. अब यहां से देखते हैं हम कुछ यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं. तो देखिए यहां हम क्या करेंगे, पहले आराम से समझिएगा. देखिए तरीका क्या है यहां पर, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड इट. मैंने क्या किया यहां पर, AF और AE को एक साथ कलेक्ट किया, ध्यान से समझिएगा बेटा, और BF और BD जिनके इनिशियल पॉइंट सेम है, उनको सबको एक साथ मैं कलेक्ट कर रहा हूं. CD और CE को एक साथ कलेक्ट कर लेंगे. तो लेट अस डू दिस. वी हैव AF प्लस AE प्लस BF प्लस BD प्लस वी हैव CD प्लस CE. अब यहां से देखिएगा जरा ध्यान से. अब AF तो AE के ही बराबर है भाई, जरा ध्यान से देखिएगा. हाँ जी. और इसका करने का कारण भी यही था, क्योंकि मुझे बेसिकली जो पेरीमीटर है वो हाफ ऑफ द ट्रायंगल ABC, इसको ट्वाइस ले आएंगे तो बात बन जाएगी या नहीं बन जाएगी भाई? प्लीज रिप्लाई बेटा. यस सर. तो ये बन गया ट्वाइस ऑफ AF प्लस ट्वाइस ऑफ BD प्लस ट्वाइस ऑफ CE. इज इट ओके? देखिएगा, आ रहा हूं, मैंने क्लास रिकॉर्ड कर रखी, डोंट वरी, आपको समझ में आ जाएगा, रिकॉर्डेड देख लीजिएगा, ठीक है? ओके सर. BD प्लस CE, सो दिस विल इंप्लाई, we can say that AF plus BD plus CE is nothing but half the perimeter of triangle ABC. So finally we achieved, hence we can say that AF plus BD plus CE is same as AE plus BF plus CD is equals to half the perimeter of triangle ABC. I hope it is clear, beta. हाँ जी. Clear है बेटा सबको solution? हाँ जी. Yes, sir. Okay.
समझिएगा आप जरा, नेक्स्ट प्रॉब्लम भी देखिएगा। प्रॉब्लम नंबर थ्री, मेकिंग द फिगर, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड इट। सपोज वी हैव द सर्किल एंड अगेन इट इज अ इन सर्किल, we have this triangle ABC ABC, okay, and the point of contacts are P, Q and R, and suppose the center of the circle is O and radius of the circle is R. This is R. Got it? Now the what is the problem here? Just try to understand it. In the figure, the sides AB, BC and CA of triangle ABC touches the circle with center O and radius R at P, Q and R respectively. Respectively, the question is prove that number one, AB plus CQ is equal to AC plus BQ. Number two, area of triangle ABC is equal to half the perimeter of triangle ABC multiplied by radius of the circle. This is the question. Okay. Now we'll prove the parts one by one. So I'm writing the solution here. Solution. Again, will you know that the length of the tangent of the tangents drawn from exterior point to a circle are equal. Now see, can we say that AP is equal to AR? ये कहां से है? From A. And BP is equal to BQ. This is from B. And CQ is equal to CR. Again, this is from C. Now we have to prove that जो पहला part है, अगर हम उसको ले, उसका LHS क्या दे रखा है, वो देखिएगा, that is AB plus CQ. Now see, can we write this AB as AP plus PB बेटा?
Please tell me. Please reply. हाँ जी बेटा. Yes sir. Okay. Now just tell me. Can we use some fact here? AP किसके बराबर है? AR के बराबर है? अगर आप यहां से देखें, AP किसके बराबर दे रखा है? AR के बराबर है बेटा. Please tell me. Yes sir. और BP किसके बराबर है? BQ के बराबर है. Is it okay? तो PB की जगह हमने लिख लिया BQ plus CQ. Okay. अब जरा ध्यान से देखिएगा. हमारे पास आ गया BQ plus CQ AR. सी क्यू चेंज नहीं किया आपने. सी क्यू वो आपने रिपीट कर दिया. सी क्यू वो होगा ना सी आर के बराबर. हाँ सी क्यू इज, मैं नेक्स्ट लाइन में लिख रहा हूँ बेटा इसको. ए आर प्लस सी आर कर ले इसको प्लस बी क्यू बिकॉज सी क्यू इज इक्वल टू सी आर. इज इट ओके बेटा? अब ए आर प्लस सी आर किसके बराबर आ जाएगा भाई? हाँ जी ए सी के बराबर आ गया ये. ए सी प्लस बी क्यू, यही हमें प्रूव करना था. क्लियर है बेटा? प्लीज रिप्लाई. यस. अब यहां जरा ध्यान से देखिएगा जो सेकंड पार्ट है उसमें क्या हम करेंगे उसको थोड़ा ध्यान से समझिए. हम यहां क्या करेंगे पहले समझ लीजिएगा. हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी निकालना है. तो क्या मैं इस ट्रायंगल की तीन ट्रायंगल बना सकता हूं? एक तो ट्रायंगल बन जाएगी. मैं देखिए यहां कंस्ट्रक्शन कर रहा हूं. एक तो बन जाएगी ट्रायंगल ओबीसी. बन जाएगी भैया की ये? प्लीज रिप्लाई. हाँ जी. यस सर. और चलिए मैं अलग अलग कलर से कर रहा हूँ तो थोड़ा सा तुम्हें नजर आ जाएगा बेटर. और एक ट्रायंगल बन जाएगी ओ ए बी. मैं ऐसे ब्रेक कर दिया. तीन ट्रायंगल बन जाएंगी. एक ट्रायंगल ओ ए बी और एक ट्रायंगल बन जाएगी ओ ए सी. इज इट ओके भाई? प्लीज रिप्लाई. और आप जानते हैं कि रेडियस परपेंडिकुलर होती है. ये सारे परपेंडिकुलर आ गए. Is it okay भाई? Please reply. Yes sir. ये सारी रेडियस है. तो अब जरा हम अपनी कार्रवाई शुरू करते हैं. समझिएगा. तो first of all we'll write here area of triangle ABC is same as area of triangle O B C plus area of triangle O A B plus triangle O A C. Area क्या होता है triangle का भाई? Half base into altitude. Please tell me बेटा. तो O B C का triangle का area क्या आएगा? Base तो B C हो गया भाई. और इनटू ओक्यू. प्लीज टेल मी. प्लीज रिप्लाई. और ओएबी का एरिया क्या आ जाएगा? एबी इनटू ओपी. इज इट ओके? प्लीज रिप्लाई. यस सर. और ओएसी का क्या आ जाएगा? उसका बेस क्या आ जाएगा? एसी इनटू ओसी. अब आप जानते हैं कि भाई ये OQ is equal to OP is equal to OC. सारे क्या है? रेडियस ऑफ द सर्कल है ना बेटा? हाँ जी. BC into R plus half AB into R plus half AC into R.
तो क्या कॉमन आ जाएगा यार इसमें से, जरा बताना मुझे। हाफ इंटू आर तो कॉमन आ गया, बी सी प्लस ए बी प्लस ए सी, ये क्या आ गया, पैरीमीटर ऑफ ट्रायंगल आ गया बेटा। हाफ इंटू पैरीमीटर ऑफ ट्रायंगल ए बी सी मल्टीप्लाइड बाई आर, यही प्रूव करना था भाई, प्लीज टेल मी, क्लियर है बेटा? यस सर। यस सर। तो यार अब नोट करा देता हूँ, काफी कुछ हो गया मटेरियल तुम्हारे पास नोट करने के लायक, फटाफट नोट करिए बेटा इसको, प्लीज पेन डाउन इट। हेलो, यस, कौन बोल रहे हैं आप? डन बेटा। हाँ जी, प्लीज रिप्लाई।
यस सर। ओके बेटा, तो अब ये भी नोट कर लीजिए, सेकंड प्रॉब्लम भी नोट कर लीजिएगा। डन बेटा? हाँ जी, यस सर। ओके। नाउ प्लीज नोट डाउन दिस प्रॉब्लम एज वेल।
डन बेटा। हाँ जी बेटा। सो 1 मिनट। सर ओके देखिएगा नेक्स्ट प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 4। देखिए ये क्या है, कहते हैं सर्किल टचेज ऑल द 4 साइड्स ऑफ ए क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी। द क्वेश्चन इज प्रूव दैट ए बी प्लस सी डी इज इक्वल टू बी सी प्लस डी ए। समझिएगा पहले, नाउ लेट अस मेक द सर्किल। Suppose this is the circle and there is a quadrilateral is touching all the sides. Suppose this is ABCD is the quadrilateral suppose the center of the circle is O and suppose the point of contacts are P Q R S. Is it okay bhai? Figure aapko banani padegi. So the solution comes like this. I will say that since the tangents drawn from exterior point to a circle are equal in length, तो अब आप जरा ध्यान से देखिए, कैन बी से दैट ए पी इज इक्वल टू पी एस, लेट इट बी 1, क्योंकि एक्सटर्नल पॉइंट ए हो गया बेटा। प्लीज टेल मी, सिमिलरली बी पी इज इक्वल टू बी क्यू, लेट इट बी 2, एंड सी आर इज इक्वल टू सी क्यू, एंड डी आर इज इक्वल टू डी एस। इज इट ओके बेटा? प्लीज टेल मी। अब हम क्या कर रहे हैं, एडिंग 1 2 3 4। ओके, नाउ इफ आई एड देम देन व्हाट इज गोइंग टू हैपन, ए पी प्लस बी पी प्लस सी आर प्लस डी आर
is equal to, I will write, this is, एक मिनट रुकिएगा, ए पी इज इक्वल टू, मैंने क्या लिख दिया, पी एस लिख दिया, ए एस आएगा बेटा, दिस इज ए एस. सो ए एस प्लस बी क्यू प्लस सी क्यू प्लस डी एस. अब यहां से देखिएगा, ए पी प्लस बी पी को एक साथ क्लब कर लीजिए और सी आर प्लस डी आर को एक साथ क्लब कर लीजिए, कुछ बनेगा, और ए एस प्लस डी एस को एक साथ क्लब कर लीजिए और बी क्यू प्लस सी क्यू को क्लब कर लीजिए. अब ए पी प्लस बी पी बन जाएगा ए बी के बराबर और सी आर प्लस डी आर बन जाएगा आपका सी डी के बराबर, और ए एस प्लस डी एस विल बी इक्वल टू ए डी, बी क्यू प्लस सी क्यू इज इक्वल टू बी सी. इज इट ओके भाई? हाँ जी बेटा, यही हमें प्रूव करना था, प्लीज रिप्लाई. यस, तो इसको भी नोट कर लीजिए बेटा फटाफट. आई एम स्टॉपिंग हियर, सो जस्ट वेट, आई एम जस्ट